हेलो गाइस वेलकम टू माय चैनल। आज मो झील गोटे पाउंजी आणाई। पाउंजीटा बहुत झमझम हो साउंड हो पिंधा हम प्रेजेंटली गोटे गोड़े ऑलरेडी पिंधा हो सारी देखो के हो देन यहाँ सेकेंड वानटा आउ सेकेंड वानटा पिंधा हम पिंधा जाऊ टे गोड़े कहीं टे एक्सप्रेशन झील इसकी हस ओ हेडी पिंधा चलती एबे गोड़े। हाँ हाँ पाउंजी छोट झील को भल लगे एबे ताकू टिके चलैया ट्राए करिबा। ओके लगिनी पिंधा हो हेडी गोड़े छमछम हो एक्सप्रेशन आम बोकर झील टिके हसी दियो ओके एटी गला गोड़ गोड़ धर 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 ओहो ओके एबे झील को चला हम तले देखिए को भाया ये अच्छी तल को आण झील को हेटी कहीं छम छम कर चलो चलो चली चली टिके झील चली झीर एज ए 8 मास रनिंग अच्छी से चलुनी ए पाख आण ए पाख आण झमु झमु कहीं छम छम कर दे टे गोड़े याडे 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 नाई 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 ओहो नाई नाई आउट नाई नाई आउट नाई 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 की हस ओहो किसी आज गोटे